तीन भुवन में सार वीत राग वे ज्ञान सा शिव स्वरूप शिव कार नमः त्रियोग समारी के जी त्रिभुवन में जीव अनंत सुख चाहे दुख ते भयवंत ताते दुख हारी सुखकार कहे सीख गुरु करुणाधार ताहि सुनो भवि मन थिर आन जो चाहो अपनो कल्याण मोह महामद पियो अनादि भूल आपको भर मत वादी दास भ्रमण की है बहु कथा पै कछु कहूं कही मुनि यथा काल अनंत निगोद मझार बीत्यो एक इंद्री तन धार एक श्वास में अठ दस बार जन्यो मर्यो भर्यो दुख भार निकसी भूमि जल पावक भयो पवन प्रत्येक वनस्पति थयो दुर्लभ लही ज्यो चिंता मणि त्यों पर्याय लही त्रस तणी लट पिपील अलियादि शरीर धर धर मर्यो सही बहु पीर कबहू पंचेन्द्रिय पशु भयो मन बिन निपट अज्ञानी थयो सिंहादिक सैनी हुए क्रूर निबल पशु हति खाए भूर कबहू आप भयो बलहीन सबल निकरि खायो अति दीन छेदन भेदन भूख प्यास भार वहन हिम आतप त्रास बद बंधन आदिक दुख घने कोटि जीभ ते जात न भने अति संक्लेश भाव ते मर्यो घोर शुभ्र सागर में पर्यो तहां भूमि पर सत दुख इसो बीछु सहस डसे नहीं तिसो तहां राध शोणित वाहिनी कृमि कुल कलित देह दाहिनी सिमर तरुदल जुत असि पत्र असि ज्यो देह विदारे तत्र मेरु समान लोह गल जाय ऐसी शीत उष्णता थाय तिल तिल करें देह के खंड असुर भिड़ावे दुष्ट प्रचंड सिंधु नीर ते प्यास न जाय तोपण एक न बूंद लहाय तीन लोक को नाज जुखाय मिटे न भूख कणा न लहाय ये दुख बहु सागर लो सहे करम जोग ते नर गति लहे जननी उदर वस्यो नव मास अंग सकुच ते पाई त्रास निकसत जे दुख पाए घोर तिन को कहत न आवे ओर बालपनी में ज्ञान न लह्यो तरुण समय तरुणी रत रह्यो अर्ध मृतक सम बूढ़ापनो कैसे रूप लखे आपनो कभी अकाम निर्जरा करे भवन त्रिक में सुर तन धरे विषय चाह दावानल दयो मरत विलाप करत दुख सहयो जो विमान वासी हु थाय सम्यक दर्शन बिन दुख पाय तह ते चय थावर तन धरे यो परिवर्तन पूरे करे ऐसे मिथ्या दृग ज्ञान चरण वश भ्रमत भरत दुख जन्म मरण ताते इनको तजिए सुजान सुन तिन संक्षेप कहूं बखान जीवादि प्रयोजन भूत तत्व
तत्व सर्धे तिन माही विपर्ययत्व चेतन को है उपयोग रूप बिन मूर्ति चिन मूर्ति अनूप उद्गल नभ धर्म अधर्म काल इन ते न्यारी है जीव चाल ताको न जान विपरीत मान कर करें देह में निज पिछान मैं सुखी दुखी मैं रंक राव मेरे धन गृह गोधन प्रभाव मेरे सुतती मैं सबल दीन बेरूप सुभग मूरख प्रवीण तन उपजत अपनी उपज जान तन नशत आप को नाश मान रागादि प्रगट ये दुख देन तिन ही को सेवत गिनत चैन शुभ अशुभ बंध के फल मझार रति अरति करे निज पद बिसार आत्म हित हेतु विराग ज्ञान ते लखे आप को कष्ट दान रोकी न चाह निज शक्ति खोय शिव रूप निराकुल तान जोय याही प्रतीति जुत कछुक ज्ञान सो दुख दायक अज्ञान जान इन जुत विषयन में जो प्रवृत्त ताको जानो मिथ्या चरित यो मिथ्यात्वादिन सर्ग जेह अब जे गृहीत सुनिए सुतेह जो कुगुरु कुदेव कुधर्म सेव पोषे चिर दर्शन मोह एव अंतर रागादिक धरे जेह बाहर धन अंबर ते सनेह धारे कुलिंग लहि महत भाव ते कुगुरु जन्म जल उपल ना जे राग द्वेष मल करि मलीन बनिता गदादि जुत चिन्ह चीन ते हैं कुदेव तिन की जुसेव टठ करत न तिन भव भ्रमण छेव रागादि भाव हिंसा समेत दर्वित त्रस थावर मरण खेत जे क्रिया तिन्हे जानहु कुधर्म तिन सर्धे जीव लहे अशर्म याकू गृहीत मिथ्यात जान अब सुन गृहीत जो है अज्ञान एकांत वाद दूषित समस्त विषयादिक पोषक अप प्रशस्त कपिलादि रचित श्रुत को अभ्यास सो है कुबोध बहु दीन त्रास जो ख्याति लाभ पूजादि चाह धरि करन विविध विध देह दाह आत्म अनात्म के ज्ञान हीन जे जे करनी तन करन छीन ते सब मिथ्याचारित त्याग अब आत्म के हित पंथ लाग जग जाल ब्रह्मण को देहु त्याग अब दौलत निज आत्म सुपाग आत्म को हित है सुख सो सुख आकुलता बिन कहिए आकुलता शिव माहिन ताते शिव मग लाग्यो चाहिए सम्यक दर्शन ज्ञान चरण शिव मग सो दुविध विचारो जो सत्यारथ रूप सुनिश्चय कारण सो व्यवहारो पर द्रव्यन ते भिन्न आप में रुचि सम्यक भला है आप रूप को जान पनो सो सम्यक ज्ञान कला है आप रूप में लीन रहे थिर सम्यक चारित सोई अब व्यवहार मुख मग सुनिए हेतु नियत को होई जीव अजीव तत्व अरु आश्रव बंधरु संवर जानु निर्जर मोक्ष कहे जिन तिन को ज्यो का त्यों सर धानु है सोई सम कित व्यवहारी अब इन रूप बखानो
तिनको सुन सामान्य विशेष दृढ़ प्रतीति उर आनु बहिरातम अंतर आत्म पर मातम जीव त्रिधा है देह जीव को एक गिने बहि रातम तत्व मुधा है उत्तम मध्यम जगन त्रिविध के अंतर आत्म ज्ञानी द्विविध संग बिन शुद्ध उपयोगी मुनि उत्तम निज ध्यानी मध्यम अंतर आत्म है जे देश व्रति अनगारी जगन कहे अविरत सम दृष्टि तीनों शिव मगचारी सकल निकल पर मातम द्वैविध तिन में घाती निवारी श्री अरहंत सकल पर मातम लोकालोक निहारी ज्ञान शरीरी त्रिविध कर्म मल वर्जित सिद्ध महंता ते हैं निकल अमल पर मातम भोगे शर्म अनंता बहिरातम ता हे जानित जी अंतर आत्म हो जय परमात्म को ध्याय निरंतर जो नित आनंद पूजे चेतनता बिन सो अजीव है पंच भेद ताके हैं उद्गल पंच वरन रस गंध दु फरस वसु जाके हैं जीय पुद्गल को चलन सहाई धर्म द्रव्य अनरूपी तिष्ठत हुय अधर्म सहाई जिन बिन मूर्ति निरूपी सकल द्रव्य को वास जास में सो आकाश पिछानो नियत वर्तना निश दिन सो व्यवहार काल परिमानु यो अजीव अब आश्रव सुनिए मन वच काय त्रियोग मिथ्या अविरत अरु कषाय पर माद सहित उपयोगा यही आत्म को दुख कारण तातेन को तजिए जीव प्रदेश बंधे विधि सो सो बंधन कबहु न सजिए शमदम तेजो कर्म न आवे सो संवर आदरिये तप बल ते विधि झरन निर्जरा ताहि सदा आचरिये सकल कर्म ते रहित अवस्था सो शिव थिर सुखकारी ए विधि जो सरधा तत्वन की सो समकित व्यवहारी देव जिनेन्द्र गुरु परिग्रह बिन धर्म दया जुत सारो यहु मान सम कित को कारण अष्ट अंग जुत धारो वसुमद टारी निवारी त्रिषठता चट अनायतन त्यागो शंकादिक वसु दोष बिनासम वेगादिक चित पागो अष्ट अंग अरु दोष पचीसों तिन संक्षेप हूँ कहिए बिन जाने ते दोष गुणन को कैसे तजिए गहिए जिन वच में शंकान धार वृष भव सुख वांछा भाने मुनितन मलिन न देख घिनावे तत्व कुतत्व पिछाने निज गुण अरुपर अवगुण ढाके वाणिज धर्म बढ़ावे कामादिक कर वृषते चिगते निज पर को सुदृढ़ावे धर्मी सो गो वच्छ प्रीति सम कर जिन धर्म दिपावे इन गुण ते विपरीत दोष वसु तिन को सतत खिपावे पिता भूपवा मातुल नृप जो होयन तो मद ठाने मदन रूप को मदन ज्ञान को धन बल को मद भाने तप को मदन मद जु प्रभुता को करे न सो निज जाने मद धारे तो यही दोष वसु समकित को मल ठाने कुगुरु कुदेव को वृष सेवक की
नहीं प्रशंस उचरे हैं। जिन मुनि जिन श्रुत बिन कुगुरादिक तिन्हें न नमन करे हैं। दोष रहित गुण सहित सुधीजे सम्यक दर्श सजे हैं। चरित मोह वश लेशन संजम पैसुर नाथ जय हैं। गीही पै गृह मेन रचे जो जलते भिन्न कमल है। नगर नारी को प्यार यथा का दिमे हेम अमल है। प्रथम नरक बिन षडभू ज्योतिष वान भवन षंड नारी। थावर विकल त्रय पशु में नहीं उपजत सम्यक धारी। तीन लोक तिहु काल माही नहीं दर्शन सो सुखकारी। सकल धर्म को मूल यही इस बिन करनी दुखकारी। मोक्ष महल की प्रथम सीरी या बिन ज्ञान चरित्रा सम्यक्ता न लहे सो दर्शन धारो भव्य पवित्रा। दौल समझ सुन चेत सयाने काल वृथा मत खोवे। यह नर भव फिर मिलन कठिन है जो सम्यक नहीं होवे। सम्यक श्रद्धा धारि पुनि सेवहु सम्यक ज्ञान। स्वपर अर्थ बहु धर्म जुत जो प्रगटावन भान। सम्यक साथे ज्ञान होय पे भिन्न अराधो लक्षण श्रद्धा जानी दुहु में भेद अबाधो। सम्यक कारण जान ज्ञान कारज है सोई। युगपत होते हूँ प्रकाश दीपक ते होई। तास भेद दो हैं परोक्ष पर तछितिन माही। मति श्रुत दोय परोक्ष अक्ष मन ते उपजाही। अवधि ज्ञान मन पर जय दो हैं देश प्रतच्छा। द्रव्य क्षेत्र परिमाण लिए जाने जिय स्वच्छा। सकल द्रव्य के गुण अनंत पर जाय अनंता। जाने एक काल प्रगट केवल भगवंता। ज्ञान समान नान जगत में सुख को कारण। इह परमामृत जन्म जरा मृत्यु रोग निवारण। उटी जन्म तप तपे ज्ञान बिन कर्म झरे जे। ज्ञानी के छिन में त्रिगुप्तिते सहज टरे ते। मुनिव्रत धार अनंत बार ग्रीवक उपजायो। पै निज आत्म ज्ञान बिना सुख लेश न पायो। ताते जिनवर कथित तत्व अभ्यास करी जे। संशय विभ्रम मोह त्याग आपो लख लीजे। यह मानुष पर्याय सुकुल सुनी वो जिन वानी। इह विधि गए न मिले सुमणि ज्यो उदधि समानी। धन समाज गज बाज राज तो काज न आवे। ज्ञान आपको रूप भये फिर अचल रहावे। तास ज्ञान को कारण स्वपर विवेक बखानो। कोटि उपाय बनाय भव्यता कोर आनो। जे पूरब शिव गए जाहि अब आगे जय हैं। सो सब महिमा ज्ञान तनी मुनि नाथ कहे हैं। विषय चाह दव दाह जगत जन अरनि दझावे। तास उपायन आन ज्ञान घन घान बुझावे। पुण्य पाप फल माही हरख विलखो मत भाई। यह पुद्गल पर जाय उपज बिन से थिर नाई। लाख बात की बात यह निश्चय उरलाओ। तोरी सकल जग दंद फंद निज आत्म ध्याओ। सम्यक ज्ञानी होय बहुरी दृढ़ चारित लीजे। एक देश अरु सकल देश तसु भेद कहीजे। त्रस हिंसा को त्याग वृथा था वर्ण संहारे। पर्वधकार कठोर निंद्य नहीं वचन उचारे। जल मृतिका बिन और नाही कछु गहे अदत्ता। निज वनिता बिन सकल नारी सो रहे विरत्ता। अपनी शक्ति
अस्ति विचार परिग्रह थोरो राखे दश दिश गमन प्रमाण ठान तसु सीम न नाखे ताहू में फिर ग्राम गली गृह बाग बजारा गमना गमन प्रमाण ठान अन सकल निवारा काहू की धन हानि किसी जय हार न चिंते देयन सो उपदेश होय अघ बनज कृषि ते कर प्रमाद जल भूमि वृक्ष पावक न विराध है असि धनु हल हिंसोप करण नहीं दे यश लाध है राग द्वेष कर तार कथा कबहू न सुनी जे और अहु अनर्थ दंड हेतु अघति ने न कीजे धर उर समता भाव सदा सामायिक करिए परव चतुष्टय माहि पाप तज प्रोषद धरिए भोग और उपभोग नियम कर ममत निवारे मुनि को भोजन देय फेर निज कर ही आहारे बारह व्रत के अति चार पन पन न लगावे मरण समय संन्यास धारि तसु दोष नशावे यो श्रावक व्रत पाल स्वर्ग सोलह उपजावे तहते चय नर जन्म पाय मुनि वै शिव जावे मुनि सकल व्रति बड़ भागी भव भोगन ते वैरागी वैराग्य उपावन माई चिंते अनुप्रेक्षा भाई इन चिंतत सम सुख जागे जिमि ज्वलन पवन के लागे जब ही जिय आत्म जाने तब ही जिय शिव सुख ठाने जो वन गृह गोधन नारी हय गय जन आज्ञाकारी इंद्रिय भोग छिन थाई सुर धनु चपला चपलाई सुर असुर खगाधिप जेते मृग ज्यो हरि काल दलेते मणि मंत्र तंत्र बहु होई मरते न बचावे कोई चहु गति दुख जीव भरे हैं परिवर्तन पंच करे हैं सब विधि संसार असारा या में सुख नाही लगारा शुभ अशुभ कर्म फल जीते भोगे जिय एक ही तेते सुत दारा होय न सीरी सब स्वार्थ के हैं भीरी जल पय ज्यो जियतन मिला पै भिन्न भिन्न नहीं भेला तो प्रगट जुदे धन धामा क्यों है एक मिली सुत रामा पल रुधिर राध मल थैली की कस वसादी ते मैली नव द्वार बहे घिन कारी अस देह करे किम यारी जो जोगन की चपलाई ताते हुए आश्रव भाई आश्रव दुख कार घनेरे बुद्धिवंत तिने निर्वेरे जिन पुण्य पाप नहीं कीना आत्म अनुभव चित दीना तिन ही विधि आवत रोके संवर लही सुख अवलोके निज काल पाय विधि झरना तासो निज काज न सरना तप करि जो कर्म खपावे सोई शिव सुख दरसावे किन हुन करे न धरे को षट द्रव्यमयी न हरे को सो लोक माही बिन समता दुख सहे जीव नित भ्रमता अंतिम ग्रीवक लौ की हद पायो अनंत बिरिया पद पर सम्यक ज्ञान न लाधो दुर्लभ निज में मुनि साधो जो भाव मोह ते न्यारे दृग ज्ञान व्रता दिक सारे सो धर्म जब जी धारे तब ही सुख अचल निहारे सो धर्म मुनिन करी धरिए तिन की कर तूति उचरिए ताको सुनिए भवे प्राणी अपनी अनुभूति पिछानी षट
काय जीवन हनन ते सब विधि दरब हिंसा टरी रागादि भाव निवार ते हिंसान भावित अवतरी जिनके नलेश मृषान जल मृण हु बिना दियो गहे अठ दश सहस विधिशील धर चित ब्रह्म में नित रमी रहे अंतर चतुर्दश भेद बाहर संग दस धाते टले परमाद तजि चौकर मही लखी समिति रियाते चले जग सुहित कर सब अहित हर श्रुति सुखद सब संशय हरे ब्रह्म रोग हर जिनके वचन मुख चंद्र ते अमृत झरे छालीस दोष बिना सुकुल श्रावक तने घर अशन को ले तप बढ़ावन हेत नहीं तन पोषते तज रसन को शुचि ज्ञान संजम उपकरण लखि के गहे लखि के धरे निर्जंतु थान विलोक तन मल मूत्र श्लेषम परिहरे सम्यक प्रकार निरोध मन वच काय आत्म ध्यावते तिन सुथिर मुद्रा देखि मृग गण उपल खाज खुजावते रस रूप गंध तथा फरस अरु शब्द शुभ असुहावने तिन मीन राग विरोध पंचेंद्रिय जयन पद पावने समता समारे तुति उचारे वंदना जिन देव को नित करें श्रुति रति करें प्रतिक्रम तजे तन अहमेव को जिनके नौनन दंत धोवन लेश अंबर आवरन भूमाही पिछली रयनी में कछु शयन एकासन करन एक बार दिन में ले आहार खड़े अलप निज पान में कछ लोंच करत न डरत परिशह सो लगे निज ध्यान में अरि मित्र महल मसान कंचन काच निंदन थुति करन अर्घावतारन असि प्रहारन में सदा समता धरन तप तपे द्वादश धरे वृषदश रतन त्रय सेवे सदा मुनि साथ में वा एक विचरे चहे नहीं भव सुख कदा यों है सकल संयम चरित सुनिए स्वरूपा चरण अब जिस होत प्रगटे आपनी निधि मिटे पर की प्रवृति सब जिन परम पैनी सुबुधि छैनी डारी अंतर भेदिया वर्णादि अरुरागादि ते निज भाव को न्यारा किया निज माही निज के हेतु निज कर आप को आपे गह्यो गुण गुणी ज्ञाता ज्ञान ज्ञेय मझार कछु भेदन रह्यो जहां ध्यान ध्याता ध्येय को न विकल्प वच भेदन जहां चित भाव कर्म चिदेश करता चेतना क्रिया तहां तीनों अभिन्न अखिन्न शुद्ध उपयोग की निश्चल दशा प्रगटी जहां दृग ज्ञान व्रत ये तीन धा एक लसा परमाण नयनेक्षेप को न उद्योत अनुभव में दिखे दृग ज्ञान सुख बल मय सदा नहीं आन भाव जु मुविखे मैं साध्य साधक मैं अबाधित कर्म अरुत सुफल निते चित पिंड चंड अखंड सुगुण करंड चुत पुनिकल लनिते यूं चिंत्य निज में थिर भये तिन अकथ जो आनंद लयो सो इंद्र नाग नरेंद्र वा अहमिंद्र के नाही कहो तब ही शुकल ध्यानाग्नि करि चौघाति विधि कानन दयो सब लख्यो केवल ज्ञान करि भवि लोक को शिव मग कहो पुनि घाति शेष अग
घाति विधि छिन माही अष्टम भू बसे वसु कर्म विनसे सुगुण वसु सम्यक्त्व आदिक सब लसे संसार खार अपार पारा वार तरिती रही गए अविकार अकल अरूप शुचि चिद्रूप अविनाशी भये निज माही लोक अलोक गुण पर जाय प्रतिबिंबित थये रही है अनंतानंत काल यथा तथा शिव परिणये धनी धन्य है जे जीव नर भव पाय यह कारज किया तिन ही अनादि भ्रमण पंच प्रकार तजीवर सुख लिया मुख्योपचार दुभेद यो बड़ भागी रत्न त्रय धरे अरु धरेंगे ते शिव लहे तिन सुयश जल जग मल हरे इमि जानी आलस हानि साहस ठानी यह सिख आदरो जब लो न रोग जराग है तब लो झटित निज हित करो यह राग आग दहे सदा ताते समामृत सीये चिर भजे विषय कषाय अब तो त्याग निज पद बेये कह रचो पर पद मीन तेरो पद यह क्यों दुख सहे अब दौल हो सुखी स्वपद रचि दाव मत चूको यह एक नव वसु एक वर्ष की तीज सुकुल बैसाख करो तत्व उपदेश यह लखि बुद्ध जन की भा लघुधि तथा प्रमाद ते शब्द अर्थ की भूल सुधी सुधार पढ़ो सदा जो पावो भव कूल।